उसको देखो, पागल बनती इन लोगों की, देखो। एनी से हेलो, हेलो गाइस। और एक बटुक ने दिया, एक नन्नू ने, इसको भी दिखाओ। तो दो मैं हाथ में देखो, बोल रही है पेंट लगा है, पेंट, क्योंकि मैं कलर कर रही थी ना। हेलो गाइस। Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If you are new to this channel, hi, my name is Zaina Yadav. Take a moment, subscribe my channel below. और ये हमारे बैठे हैं शेफ। हेलो हेलो कर दो शेफ। हेलो कर दो। वो नहीं करेगा, वो शर्मीला है ये। और ये है हमारी बटुक, बोलो हाय। हाय। राधे राधे। राधे राधे। और ये आ रहे हैं हमारे पीछे नन्नू। तो आज हम लोग जा रहे हैं, इन लोगों के स्कूल से प्रोजेक्ट आया है कि इन लोगों को जन्माष्टमी आने वाली है, जैसे कि और जन्माष्टमी और इंडिपेंडेंस डे, दो चार्ट बने, एक जन्माष्टमी का बनेगा और एक इंडिपेंडेंस डे का। तो ये देखो, ये सब निकल आया है। शांति से बता दे रहे हैं। और राखी का भी जिसको जो बनाना है वो बनेगा। मेरी राखी बनेगी, उसकी कुछ भी बनेगा, मेरा राखी बनेगा, उसके बाद आंटी बनेगा। क्या बनेगा तुम्हारा? क्या बनेगा? राखी। इनको बनानी राखी, उनको बनानी कृष्ण और इंडिपेंडेंस डे पे। या मैं कृष्ण बनाते हैं या हमें राधा बनाएंगे। तो आप चलो बनाते हैं, फिर मिलते हैं, बीच बीच में मिलते रहेंगे हम आपसे। स्टे ट्यून्ड। चाट बना लिया। ये हमारे नन्नू, देखिए मिल ही चुके हैं उन लोगों से, प्रीवियस के 2 व्लॉग में दोनों जन हैं। और बटुक ने हमारी फैला दिया था बेड पे, बेडशीट पे कलर। तो क्लीन करके अब हम लोग दूसरे कमरे में आए कलर करने, और देख ही चुके हो, फिर कलर करते हैं, फिर हम आपसे मिलते हैं। बैक टू माय ब्लॉग। हम लोग यहाँ पे कलरिंग कर रहे हैं। अभी दिखाता हूँ कैसे हम लोग कलरिंग कर रहे हैं। ये देखिए हमारी दीदी मेरा कृष्ण और जन्माष्टमी बना रही हैं। ये देखिए कितना अच्छा कमरे का फेस हो गया है, लेकिन अभी बाकी कुछ नहीं हुआ। हाँ हेलो। तो अभी कुछ नहीं हुआ है, और अभी पीछे का सब इग्नोर कर रहे हैं, अभी घर शिफ्ट हो रहे हैं, तो इस वजह से सब फैला पड़ा है। और आज मैं दीदी के घर आया हूँ। ये देखिए गाइस, दीदी यहाँ पे अब सब बाल कलर कर रही हैं पेंट से। बाल नहीं, पगड़ी कर रहे हैं। पगड़ी जो भी है कर रहे हैं। ये देखिए हो किसका है? जो पहले वाले ब्लॉग में जो ये सब फैला हुआ था, ये सब समेट लिया हम लोग ने। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। ये दीदी ने समेटा है। हाँ, हम लोगों ने, मतलब इतनी तरफदारी। ये देखिए कितना अच्छा घर है इनका। और ये देखो मस्त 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 मस्त। आज नन्नू का बन रहा है और कल बटुक का बनेगा। ये देखिए गुस्से में बैठी हुई हैं। अपना सर दिखा दीजिए हल्का सा। पट्टा से हेलो, पट्टा से हेडशॉट। और ये देखिए ना सुंदर सुंदर ड्राइंग है। इनको ब्लॉग में जरूरत नहीं है। ये देखिए मस्त ब्लॉगर तन्नू। अपना वो पेंट वाला थोड़ा रोक के ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया, थोड़ा सा डेकोरेशन का काम बचा है इसमें। और देखो ये हमारे साथ नन्नू, बटुक और एनी भी आई है हमारी। तो अब हम लोग आ गए इनको बाहर टहलाने, धूप में, वो भी हो रहे बज रहे हैं लगभग 4:30 होने वाला होगा। धूप देखो। और आज मैंने ना हाफ पहन लिया है, बाहर आते समय काली हो जाऊंगी मैं अभी। एनी मैं आ गई हूँ यहाँ। ये देखो आज इन्होंने, तुमने क्या किया था अब तो बता दो। नहीं बताएंगे। और डांट करा इन्होंने, और डांट मुझे पड़ी। वाह क्या कलयुग आ गए, घोर कलयुग आ गया है में लगा है। एनी अच्छा लग रहा है ना देखने में, जैसे नहीं वो वाले होते हैं
आर्टिफिशियल बिल्कुल वैसा लग रहा है। देती हो तुम बहुत बड़ी हो गई हो ना। इसमें स्मेल तो कुछ आई है जैसे धागा नहीं, बिल्कुल वैसा लग रहा है। और ये देखो एक ये मेरे लिए लेके आया है और ये मेरे बाल में लगा रहा है। बटुक ने दिया, एक नन्नू ने। इसको भी दिखाओ। तो दो मैं हाथ में देखो पेंट लगा है, पेंट क्योंकि मैं कलर कर रही थी ना। हेलो गाइस, इसका क्या करोगी? खाना खाओगी इस पे? इसमें खाना खाओगी बैठ के? अरे हवा बटुक इसमें खाना खाओगी बैठ के? हम दे तो छोड़ ना इसको। नहीं छोड़ो, नहीं पकड़ने तुम ही जाओगे। वहाँ पानी रखा है और यहाँ पे ये देखिए, ये देखिए, ये सिस्टम। बाय बाय। कमर में अपनी तोड़ रही थी, आराम ये लोग कर रहे हैं। क्या बात, बाहर आ गए हैं एनी को लेके टहलाने, और तो इन लोगों ने ये पार्क बंद कर दिया है। पानी में तो कुछ जाने नहीं हम लोग थोड़ा यहाँ टहलेंगे फिर चलेंगे। आओ उधर तरफ चलें, अब तो ये बंद हो गया ना। चलो पार्क से चलते हैं। पार्क कहाँ चलते हैं? पार्क चलते हैं। चलो चलो। को ना एनी ने बहुत लंबी परेड करा दी। हम लोग इसको लेके आ रहे थे दूसरे पार्क, ये पार्क के गेट से दूसरे के घर में जाकर घुस गई। ये तो कहो कि उन्होंने कुछ कहा ही नहीं तो क्या था, हम एनी को ही बोरा उड़वा के पिटाई करवा देते और सबक सीख जाती है। और फिर ये सबक सीख जाती क्योंकि घर में नहीं घुसते। हम और नन्नू और बटुक का तो दोस्त मिल गया, तो बटुक उसी के साथ उड़ती फिरूं मस्त मगन। दिखा रुकिए अभी मैं आपको। और ये देखिए वो जो दोस्त में कर रहे हैं ना, एक बटुक है और एक उसका दोस्त मिल गया, तो वो हम लोगों को जानती ही नहीं। नन्नू ने कहा कि बटुक चलो एनी भाग गई है उसको ले आओ, तो कहती नहीं तुम और डोलू जाओ, मैं तो अपने दोस्त के पास जा रही हूँ। अच्छी खासी परेड हो गई, जितना अच्छा मौसम उतनी ज़्यादा थकावट भी हो गई। कान देख लो, कान देख लो अभी इसके लिए, ये मस्त नहा रही है। अरे मस्त मगन में होंगी नहीं। इधर डालो, इधर इस पे। अब उसको नहलाने के बाद मैं भी नहा के आई क्योंकि उसने खेला था कीचड़ से। तो अब हम ये व्लॉग यहीं एंड कर रहे हैं। अगर ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। कल मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ, तब तक के लिए राधे राधे। अपना ख्याल रखिए, अपनों को ख्याल रखिए। राधे राधे, हरे कृष्णा।